हेलो हेलो पूजा, मैं मर जाऊंगी करण, मैं मर जाऊंगी। आई विल कमिट सुसाइड। क्या उल्टी सीधी बातें कर रही हो? आखिर हुआ क्या? भैया मुझे अमेरिका भेजे करण, और अगर तुम मुझे जिंदा देखना चाहते हो तो मुझे यहाँ से ले चलो, वरना मैं जहर खा लूंगी करण। एंड आई मीन इट करण। ऐसी बेवकूफी मत करना पूजा, तुम्हें मेरी कसम है। आई एम कमिंग राइट नाउ।